हेलो फ्रेंड्स, आज हम पिकॉक की ड्राइंग बनाएंगे। तो ये मेरे पास फोटोग्राफ है। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आउटलाइन कंप्लीट कर रहा हूँ। उसके बाद वाटर कलर का यूज़ करेंगे, फिर उसके ऊपर कलर पेंसिल से शेड करेंगे। तो आपको ड्राइंग कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय।